नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल रविंद्रा इलेक्ट्रिक वर्क में आपका स्वागत है। आज हमारे पास पंखा आया हुआ है 36 इंच सीलिंग फैन। इसमें दिक्कत है, ये चलने पे बहुत आवाज़ करता है। हमने इसको उतार के देखा तो इसकी सापट ऊपर और नीचे दोनों तरफ हो रही थी। हम इसको खोल के देखते हैं और इसमें क्या कमी है इसको हम पूरा करेंगे। दोस्तों, हमारे चैनल पर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, एक लाइक करें और शेयर करें। तो देखते हैं, ये देखिए दोस्तों, खोल के और आराम से इसको हल्का हल्का ठोकेंगे तो ये निकल जाएगा। ये देखिए, बैरिंग की हब जो है वो ढीली है और बैरिंग भी सापट से हल्की हल्की कटी हुई है। ऐसे ही ऊपर वाली बैरिंग भी ढीली है, जिसको हम आराम से निकालेंगे क्योंकि ये चलता हुआ पंखा है और चलता हुआ पंखा जो होता है उसकी कॉइलें हीट होती हैं। अगर हल्का भी इस पर चोट लग गया तो ये इसके पेपर झड़ जाएंगे। और ये एल्युमिनियम वाइंडिंग में है, ये एल्युमिनियम वाइंडिंग में हल्का भी लगने से तारें कट जाती हैं। तो हम इसको बड़े ध्यान से करेंगे। ये देखिए, शीट कटी हुई है और इसको हम करेंगे। वाइंडिंग बिल्कुल ठीक है, इसकी बैरिंग को निकालेंगे। बैरिंग निकाल के इसकी सीट ढीली है, ऊपर वाली भी और नीचे वाली दोनों। तो हम इस पे क्या करेंगे, सेंटर पंच लेके और हल्का हल्का टक लगाएंगे। उस टक लगाने से ये देखिए, ऊपर 6202 और नीचे 6201 की बैरिंग फिट होगी। हम इसको ऐसे ही फिट कर रहे थे, लेकिन ये बाद में फिट नहीं हुआ क्योंकि ये सीट इसकी ढीली थी, अंदर वाली बैरिंग हब वाली, इसलिए ये फिट नहीं हो रहा था। तो हम इसको निकाल लेंगे और फिर से इसमें हल्का हल्का टक लगाएंगे, तब इसको फिट करेंगे। पहले हम नीचे वाली बैरिंग में टक लगाएंगे। ये देखिए, ये बैरिंग आराम से बैठ जा रही है, ये आराम से बैठ जाएगी। और अगर इसे में फिट करेंगे तो ये बैरिंग पूरी बैरिंग ही घूमेगी, इसलिए ये पंखा सही नहीं होगा। ये देखिए, सेंटर पंच से हम हल्का हल्का इस पर टक लगा देंगे कि बैरिंग इस पे जाके आराम से बैठ जाए। ये एल्युमिनियम का बॉडी होता है, इस पर टक लगाने से ये जगह बना लेता है और इस पर आराम से बैरिंग फिर बैठ जाता है। ये देखिए, ये जगह हो गया और आराम से इसमें बैरिंग बैठ जाएगा। इसको इस चीज़ से चोट देने पे बैरिंग आवाज़ नहीं करती। हम हथौड़ी से या किसी और चीज़ से बैरिंग पे अगर ठोकते हैं तो आवाज़ कर जाती है, लेकिन ये चीज़ है हमारे पास, इससे ठोकने से ये आवाज़ नहीं करती। अब हम 6201 की जो स्टेटर में बैरिंग लगी हुई है इसको निकालेंगे और फिर इस पे हल्का हल्का हम टक मारेंगे कि ये बैरिंग में ये स्टेटर आराम से बैठ जाए। जब ये बैठ जाएगा तो कोई आवाज़ नहीं होगी। ये देखिए, हम ऊपर वाली सीट को हम बैठा रहे हैं, लेकिन फिर ये ढीली हो जाती है। हम इसमें टक मार के फिर इसको बैठाएंगे। इस तरीके से अगर हम फिट करते हैं पंखे को तो ये पंखा कुछ दिन के लिए और ये चलने के लिए तैयार हो जाएगा, एकदम फिट हो जाएगा। फिर इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। दोस्तों, ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। अब देखिए, अब इसको हम फिट करेंगे बिल्कुल आराम से। और इस चीज़ से हम इस पर चोट मारते हैं तो इससे ये सापट फैलती नहीं है। अगर हम हथौड़ियों से या किसी और चीज़ से चोट मारें, इस पर देखिए हमारा कितने आराम से इसको फिट कर रहे हैं। अगर इतनी चोट हथौड़ी से अगर हम सापट पे मारें तो सापट फैल जाएगी, लेकिन ये बिल्कुल फिट हो गई। अब इसके ऊपर का ढक्कन हम इसमें लगाएंगे, लगा के और इसको फिट कर देंगे।